लेकर। और आज मैं ये प्लांट दिखा रही हूँ जो कि है बालीचौक में, मतलब वेस्ट बंगाल में एक हॉट। अगर समर आता है तो आपको ये सब जगह में जाना पड़ेगा, गाँव में, गर्म स्टेट में, ठीक है। आपको ऐसे प्लांट मिलेगा तो आपको ऐसे, अगर तुम आपको प्लांट में ऐसे डॉट डॉट मिलेगा, मतलब ये एक इकलौती प्लांट है जो बंगाली लोग खाते हैं। इसका स्टेम्स, पत्ता, इसका एक छोटा छोटा ये होता है ना, रुक जाएगा इस, बी केयरफुल, देयर इज स्पाइडर। ये प्लांट खाते हैं ना, ये सब बहुत टेस्टी होता है, बंगाली लोग यूजुअली खाते हैं। इसका पूरा डॉट डॉट है। और आपको ऐसे छोटा सा पर्पल मिलेगा, रुकिएगा इस, हाँ यहाँ पर आपको ऐसे पर्पल मिलेगा तो लेना है। फिर देखिए गाइस, अगर आप इसको पॉप करेंगे, देखो जूस रिलीज हो रहा है ना, ये एक वेजिटेबल है, कि फ्रूट, जो आपका हार्ट को पिंक कर देता है। मतलब इसमें एक ऐसे पिंक पिगमेंट है ना, जो हार्ट पूरा डाई कर दे रहा है। नॉन स्टिकी भी है, और ये मदर का, गॉड नेचर का ये ब्लश है। तो देख सकते हैं गाइस, पूरा हार्ट को पूरा डाई कर दिया। अगर आप इसको हार्ट में डाई करते ना, पूरा इची आता है, तो प्लीज़ मेरा ट्राई मत कीजिएगा। पर अगर आप ट्राई करेंगे तो एक वो छोटा फल लेकर फिर पेपर में प्रेस कर फिर आपको देखिएगा पिंक रिलीज पिगमेंट होगा। और मैं वैसे भी बहुत सारा तोली हूँ, देख सकते हैं। और ये आर्ट में भी यूज़ हो सकता है। तो गाइस, तो कितना कमाल का है साइंस। ये प्लांट है जो कि पूरा ग्रेप वाइन के जैसा लगता है, पर वो एक्चुअली ऐसे दिखता है। और देख सकते हैं गाइस, अगर मैं इसको स्क्वीज करूँ जो पर्पल नहीं है, तो देखिए पूरा स्क्वीट होगा, तो स्क्वीट हो गया मेरे पैर में। पर अगर आप इसको यूज़ करते हैं ना, यहाँ पर एक ऐसे इंटेंस इच होगा, तो यूज़ मत कीजिएगा आपका स्किन में। ऐसे ही दिखा रही हूँ तो क्या होता है इससे। देखिए मेरे हाथ पर ये सोल हो गया, बहुत इची हो रहा है। अगर ऐसे प्लांट मिलेगा तो उसका पर्पल सीड उठाकर उससे भी आर्ट बना सकते। फिर से ये इचीनेस हो रहा है। तो लाइक शेयर कीजिएगा गाइस। अब इस प्लांट का फोटो लीजिए। ये एक्चुअली गांव में है हम लोग अभी, और अभी हम लोग का नया स्कूल 4 क्लास में मिलने वाला है ना। ये देखिएगा, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो बाय।